بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد أن أقول أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الحمد لله خالق الوجود من الأدم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على سيد الأشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد تمام قسم کی تعریف کبریائی اور بڑائی اللہ رب العزت کے لیے لائق و زیبا ہے اور لاکھوں نہیں کروڑوں سلام ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی نبینا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ جو اگلا محاضرہ یا کورس رکھا گیا ہے وہ استقامت کے عنوان پر ظاہر سی بات ہے میں آج کوشش کروں گا کہ چند بنیادی باتیں آپ کے سامنے رکھوں اور آپ لوگوں سے بھی یہی توقع رکھوں گا کہ آپ ان بنیادی باتوں کو سمجھیں اور ان بنیادی باتوں کو نوٹ کر رکھ لیں کیونکہ دیکھیں ظاہر سی بات ہے بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ درس کو اپلوڈ کرنے میں تاخیر ہو جاتی ہے کچھ ٹیکنیکل ایشوز ہوتے ہیں یا پھر کچھ اور بھی ٹرانزیکشنل ایشوز ہوتے ہیں جس کی وجہ سے لیکچر اپلوڈ کرنے میں دیر ہو جاتی ہے اور نتیجتاً طلبہ یہ شکایت کرتے ہیں کہ لیکچر ابھی اپلوڈ ہوا نہیں بلا کسی تمہید کے ہم بنیادی طور پر یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ استقامت آخر درکار کیوں ہے دیکھیں اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں متعدد مقامات پر دین پر ثابت قدم رہنے کا ہمیں حکم دیا ہے بلکہ اگر آپ اہدنا الصراط المستقیم ایک ایسی آیت جو کم از کم اگر ہم فرائض کی عدد جو فرائض کے رکعات ہیں اس کا عدد شمار کریں تو انسان زندگی میں کم روز مرہ کی زندگی میں کم از کم 17 دفعہ اس استقامت کو مطلوب کرتا ہے اہدنا الصراط المستقیم کی اگر آپ تفاسیر اٹھا کر دیکھیں تو بہت ساری تفاسیر آپ کو ملیں گی کہ اس کا معنی کیا ہے کیا اس کا یہ معنی ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ہدایت دے کیا اس کا یہ معنی ہے اللہ رب العزت ہمیں ہدایت قبول کرنے کی توفیق دے کیا اس کا یہ معنی ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ہدایت پر ثابت قدم رکھے تو ایک قول یہ بھی ملتا ہے یا یوں سمجھے راجے قول یہ ہے کہ روز مرہ کی زندگی میں کم از کم اللہ رب العزت سے 17 دفعہ ثبات علی الدین یعنی دین پر ثابت قدمی کا سوال کرتے ہیں اب ظاہر سی بات ہے جب اللہ رب العزت نے ہمیں اس چیز کا حکم دیا تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ یہ چیز کوئی معمولی چیز نہیں ہے اگر کوئی معمولی چیز ہوتی یا پھر اگر کوئی آسان شے ہوتی تو اللہ رب العزت ہر روز 17 دفعہ اس کا مطالبہ کرنے کا حکم ہمیں نہیں دیتا اچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ جب ہم پڑھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اذکار میں بنیادی جو ایک دعا تھی جو ہم تشہد میں بھی پڑھتے ہیں وہ کیا ہے اللہم انی اعوذ بکا من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنتی محیا والممات ومن فتنتی مسیح الدجال یعنی آپ دیکھیں ایک دعا ومن فتنتی محیا والممات کہ یا اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں تجھ سے مدد طلب کرتا ہوں کس معاملے میں جو فتنے ہیں جو آزمائش ہے جو ملاحم ہیں محیا والممات موت اور زندگی کے زندگی اور موت کے اب
आप अहले इल्म की शुरुआत उठाकर देखेंगे तो आपको इस पर काफी सारे लतीफ मबाहिस मिलेंगे। आप शेख अहमद यहिया नजमी को उठाकर देख लें, शेख साले अल फौजान को उठाकर देख लें। यहाँ पर मैं शेख साले वसेमीन रहमतुल्लाह का कलाम इख्तसार से आप लोगों के सामने नकल करना चाहूंगा, जो आपने शरह अल मुमती अल आदाद अल मुस्तकनी के अंदर बयान किया है। आप कहते हैं कि महया वल ममात, यानी जो फितने जिंदा यानी जिंदा लोगों के लिए है, या फिर जो जिंदगी के फितने हैं और मौत के फितने हैं। अवलन अगर जिंदगी के फितनों को देखा जाए तो दो किस्म के फितने होते हैं साथियों। पहला फितना तो ये है कि इंसान शुबहात और शहवात, आप देखें यहाँ पर शुबहात और शहवात। शुबहात किसे कहते हैं? डाउट्स। यानी इंसान डाउट्स में जब पड़ता है, जब उसके पास बसीरत नहीं होती, इल्म नहीं होती। यहाँ पर अगर आप देखें, आज का जो जमाना है इर्तिदाद का जमाना है। इर्तिदाद कहते हैं अपोस्टोसी को। इतने लोग मुर्तद हो रहे हैं कि आपको अंदाजा नहीं। मैं बस दो मिसालें आपको देखूं, बस आप अगर आप लोग अखबार पढ़ते हैं तो मैं जब इस मौजू का मुताला कर रहा था तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आजकल टीवी पर आते हैं। मैं टीवी से मुराद उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो अमूमन सियासत के मैदान में पहल है, या सियासी गुफ्तगुओं में उनका जिक्र भी होता है, मशहूर भी है। इरफान हबीब को आप देख लें, इरफान हबीब के मुताल हम पढ़ रहे थे। ये मारूफ मुअर्रिख माने जाते हैं हिंदुस्तान के, इरफान हबीब, आप नाम लिख कर रख लें। उसी तरीके से गौहर रजा के मुतालिक मैंने पढ़ा, फिर उसके मुतालिक सीमा मुस्तफ़ा जो खातून है उनके बारे में मैंने पढ़ा। फिर उसके बाद जब मैंने देखा तो एक और शख्सियत मुझे मिली जो अखबार में काफी मारूफ रहती है, जब्बार, अब्दुल जब्बार। चार नाम है मैंने आपके सामने बतौर मिसाल जिक्र किया, अब्दुल जब्बार का, इरफान हबीब का, गौहर रजा का और सीमा मुस्तफ़ा का। जाहिर सी बात है इनका ताल्लुक यूँ समझे आप जर्नलिज्म से है या तारीख से है या अदब से। जैसे गौहर रजा का ताल्लुक उर्दू अदब से है, वो शायर है। इरफान हबीब का ताल्लुक तारीख से है। सीमा मुस्तफ़ा का ताल्लुक जो है यूँ समझे आप जो सफाहत यानी जो जर्नलिज्म से है। चारों काफी इल्मी घराने से ताल्लुक रखने वाली शख्सियतें थी। मुसलमान घरानों में वो पैदा हुए लेकिन आज वो दीन से फिर चुके हैं, बल्कि मुर्तद हो चुके हैं। आप उनका ये चारों, और हिंदुस्तान की मैं मिसाल अर्ज कर रहा हूँ, ये चारों अभी जिंदा है। तो जो आज का जमाना है शुबहात यानी जो डॉट्स हैं, ये इतने बढ़ चुके हैं, चाहे वो लिबरलिज्म की हो, मॉडर्निज्म की हो, प्रोग्रेसिविज्म की हो। जाहिर सी बात है बंद कमरे में रखकर आप ना सोचें, आप उन नौजवानों के मुतालिक सोचें जो कॉरपोरेट्स में काम कर रहे हैं, उन नौजवानों के मुतालिक सोचें जो मगरबी ममालिक में बेचारे परेशान होकर वहां पर कुछ पैसे कमाने के लिए गए हैं, उन नौजवानों के मुतालिक सोचें, चाहे वो लड़के हों या लड़कियां हों जो तालीम हासिल करने के लिए बाहर निकल रही हैं, शहरों में पढ़ रही हैं, ऐसे ऐसे इदारों में पढ़ रही हैं जहां पर मुख्तलिफ अफकार की, मुख्तलिफ जो है जाहिर सी बात है अकायद की तालीमात दी जा रही हैं, और काफी मुश्किल होता है दीन पर साबित कदम रहना। अब ये चार शख्सियतों के नाम मैंने आपको सिर्फ मिसाल मिसाल के तौर पर मैंने दिए हैं ताकि आप लोग इनके बारे में पढ़े देखें कि हाउ कम कि ये लोग मुसलमान घराने में पले बड़े हैं लेकिन उसके बावजूद आज ये लोग दीन से मुकम्मल फिर चुके हैं। तो पहला फितना जिसका जिक्र शेख उसेमीन रहमहुल्लाह ने किया वो है शुबहात, और दूसरा जो फितना है वो है शहवाद। इंसान मिसाल के तौर पर जो शहवाद है, इमाम गजाली रहमहुल्लाह ने इयाउलमुद्दीन के अंदर एक लतीफ बहस छेड़ी है कसरतुश्शहवतैन, उसको जरूर आप पढ़े। जाहिर सी बात है ये मेरा मौजू नहीं, मैं इसमें नहीं जाना चाहूंगा। तो शुबहात और शहवाद, अल्लाहु अकबर, बात से बात हमें याद आ गई, आप बात समझे इसको। 1812 की बात है, बहुत बड़े आलिम दीन गुजरे हैं, शेख हम्माद इब्न अली इब्न मोहम्मद अलतीफ़ रहमहुल्लाह, उनका जो इल्मी दुनिया में नाम था वो इब्न लतीफ़ था। उन्होंने उनके एक भाई थे खुवैरिश, उनके भाई थे खुवैरिश, तो उन्होंने अपने भाई को एक खत लिखा और वो खत मजमू रसाइल इब्न अतीक में छपा है। उसके अंदर उन्होंने बड़ी लतीफ़ बात की है, कहते हैं कि जब इब्ने कय्यिम रहमहुल्लाह के रसाइल हमने तदब्बुर किए तो छह बातों का हमें इल्म हुआ कि जिसके जरिए से शैतान इंसान के ऊपर गालिब आता है। छह बातें कहते हैं कि कुव्वत बसारत के जरिए से, कुव्वत समाअत के जरिए से, जबान के जरिए से, कलाम के जरिए से, और जो पांचवी चीज बयान की उन्होंने वो ये कि नींद के जरिए से और सोहबत के जरिए से। ये छह चीजें उन्होंने बयान की। जहां तक कुव्वत बसारत का ताल्लुक, उन्होंने कहा कि ये कुव्वत जो बसारत है यानी बीनाई, देखने की जो सलाहियत है, अगर इंसान उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत की इताअत के लिए, जाहिर सी बात है जैसे इब्न रजब अल हंबली रहमहुल्लाह ने बयान किया,
जैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा एक हदीस कुदसी के अंदर, जिसको इब्न रजब ने नकल किया, कि अल्लाह ताला कहता है कि मैं अजीज हूँ यानी इज्जत वाला हूँ, और जो चाहता है कि मैं उसे इज्जत से नवाजूं उसे चाहिए कि अजीज की इताअत करे, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत की इताअत करे और मासियत में मुबतला होना हो। तो कहते हैं शेख हमाश इब्न कय्यिम के जो इस बसीरत को अल्लाह रब्बुल इज्जत की इताअत के लिए इस्तेमाल करता है, यानी खालियन, यानी अगर वो खाली बैठा हुआ हो, यानी तन्हाई में, फफजत ऐना हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत की खशियत से वो रोना शुरू कर दे, अपने गुनाहों को वो याद करे, जिसको शायर ने कहा, मेरे आंखों से जो बह निकलते थे आंसू नदामत में, वही बख्शिश के मोती बन गए दरियाए रहमत में। तो जब इताअत के लिए इस्तेमाल करता है अल्लाह रब्बुल इज्जत, जैसा सूरह हिज्र के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा, मुतवस्सिमीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको फिरासत से नवाजता है। अगर वो मासियत में मुबतला होता है तो यही आंख उसको शैतान से करीब कर देती है, हत्ता कि शैतान उसके ऊपर गालिब आ जाता है। कुव्वते समाअत, बार बार इंसान बातिल, फिस्क, फुजूर, ऐसी चीजों से कान में दाखिल हो, जाहिर सी बात है कुरान की लज्जत, कुरान की मिठास, दुरूज, बयानात के अंदर बैठना उसके अंदर काफी मुश्किल हो जाएगा। क्यों? वो लग़्व यानी बेमाना बातें, बेमाना गुफ्तगू का आदि हो चुका है, अब वो दर्स में बैठ नहीं पाएगा, उसकी रूह बेचैन होना शुरू हो जाएगी। जबान यानी मिसाल के तौर पर इंसान, देखिए जबान से मुराद क्या है साथियों, यानी खाने का जिक्र है असल में, कि अगर वो एक यानी इसराफ करें, यानी जाहिर सी बात है ऐसा खा, यही वजह है आप असलाफ को देखेंगे, बल्कि तालिबे इल्म के जितने भी आदाब वहां पर जब आप देखेंगे, वहां आपको आपको ये चीज उमूमन मिलेगी कि असलाफ जब कभी इल्म हासिल किया करते थे तो खाना उनका किल्लत में हुआ करता था, क्योंकि कसरत से अगर वो खा लेंगे तो जाहिर सी बात क्या होगा, वो सुस्त हो जाएंगे। फिर कलाम कि कैसे, यानी बेहुदा कलाम जितनी वो कसरत से करेगा उतना शैतान के करीब होता जाएगा। फिर सोहबत, सोहबत का असर उस पर होता है। ये छह चीजें, फिर आखिरी चीज जो उन्होंने जिक्र की वो यही है, सोहबत के अलावा एक चीज जो उन्होंने जिक्र की वो है नींद, यानी जब इंसान सोता है, तो बहरहाल ये एक अलग चीज है। तो शेख उसैमीन रहमहुल्लाह ने दो चीजें बयान की, क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन फितनों से पनाह मांगते थे, यानी जिंदगी के जो फितने हैं वो है शुबहात और शहवात, और मौत के फितने क्या है साथियों, कि जब कब्र के अंदर उसको सवाल होंगे, इस बितुल्लाह जो आयत हमने सूरह इब्राहिम की, जिसकी तफसीर हमने पिछली दर्स में रखी थी, जाहिर सी बात है। अब पहला नुक्ता तो ये हो चुका, तो पता ये चला कि दीन पर साबित कदम रहने के लिए दो चीजों से पनाह मांगना बेहद जरूरी है। क्या है साथियों? पहली चीज शुबहात से और दूसरी चीज शहवात से। और अगर आप नहीं मानेंगे, जाहिर सी बात है अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए, इंसान गुमराह हो सकता है। यहाँ पर ये एक इंटरव्यू की लिंक मैं आपको भेज रहा हूँ, और मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि इंटरव्यू जरूर आप लोग सुने। कहाँ है चैट? यहाँ है, ये इंटरव्यू जरूर आप लोग सुने, जाहिर सी बात है अरबी में है इंटरव्यू, ये डॉक्टर मुतलक जासिर ने इंटरव्यू लिया है। अब जिसको अरबी समझ में आती हो वो जरूर सुने, नहीं समझ में आती तो मेरी बात सुन ले, मैं इख्तिसार से वो 1 घंटे का इंटरव्यू आपको 2-3 मिनट में समझाता हूँ। उस इंटरव्यू में आप देखेंगे तो जिसका इंटरव्यू लिया जा रहा है उनको नहीं बताया गया, वो है डॉक्टर शेख अबू अब्दुल्ला। शेख अबू अब्दुल्ला कौन है? ये अरबी मुल्क में पैदा हुए, अरबी मुल्क में पढ़ा करते थे, हत्ता के वो वहीं पर जो है एक इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन के वो प्रेसिडेंट भी थे, और काफी सारा जो है वहां पर वो जो है वक्त बिताया करते थे। लेकिन एक गलती इनसे हो गई, वो गलती क्या है कि उन्होंने अकीदा नहीं सीखा, और दीन को जिस तरीके से समझना था उस तरीके से समझा नहीं। बाद में ये हुआ कि वो मगरबी मुल्क को चले गए, वो खुद बताते हैं, मगरबी मुल्क को वो चले गए यानी वेस्टर्न कंट्री, और वहां पर जाने के बाद वो जिस घर में थे, गौर करें उनके अल्फाज पर, वो खुद कहते हैं कि मैं जिस घर पर था वो घर था कैथोलिक फैमिली का, ईसाई के अंदर कैथोलिक प्रोटेस्टेंट्स आप जानते होंगे, मैं कैथोलिक फैमिली में था वहां पर एज ए पेइंग गेस्ट, या फिर मैं रेंट पर उनके पास था। तो उनकी सोहबत का असर इतना मुझ पर होता चला गया कि मैंने उन ये सोच कर कि वो मुझे अपनाए, मैंने अपने दीन को तर्क कर दिया, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, यानी मुकम्मल मैं आहिस्ता आहिस्ता मैं ईसाइयत की तरफ चलाता रहा, कभी सूफियत की तरफ, और आखिर में मैं बिल्कुल नास्तिक यानी मुल्हिद यानी खुदा का मैंने इनकार कर दिया। अल्लाहु अकबर, देखें आप, मुकम्मल खुदा का इनकार कर दिया। कहते हैं कि कई साल मैंने कुफ्र पे जिंदगी गुजारी, और एक बार ऐसा हुआ यानी जिंदगी में दोबारा जब वो इस्लाम पर लाए, तब उनका इंटरव्यू लिया गया कि ये जो आपका सफर था, कि आपका जो सफर था कि आप इस्लाम से आप मुर्तद हो गए, यानी कुफ्र मुल्हिद हो गए, फिर मुल्हिद से आप इस्लाम पर कैसे आए, वो उस सफर को बयान कर रहे हैं। कहते हैं कि यहां तक तो ये सफर है, कहते हैं कि मेरे छोटे भाई का इंतकाल हो गया,
और जाहिर सी बात है उन्होंने कब्र की यानी जो अहकाम तजहीज व तकफीन है उसको अदा करने की जिम्मेदारी मुझे दी। जब मैं कर रहा था और मेरे भाई को मैं दफना रहा था तो मैं जारो कतार रोने लगा। लोग ये समझ रहे थे कि वो इसलिए रो रहे हैं कि उनके भाई मर चुके, लेकिन वो इसलिए रो रहे थे कि अब मेरा भाई मर गया, अगर मैं मरता तो सीधा जहन्नुम में जाता। यानी वो मौत को देख कर उन्हें ये बात समझ में आ गई कि मैं जिंदगी जो है खसारे में गुजार रहा था। कहते हैं कि फिर मैंने दो उस्तादों का इंतखाब किया और मैंने कई साल वहां पर कुरान मजीद की तालीम हासिल की। इब्ने कसीर की तफसीर मैंने उस्ताद की रहनुमाई में पढ़ी और अल्लाह के फजल से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे हिदायत दी। यहाँ पर भी आप देखेंगे, बहरहाल बड़ा तवील इंटरव्यू है, एक चीज जो मैं आपको समझाना चाहूंगा, देखें बुरी तोहबत पहली चीज, दूसरी चीज, पहली चीज तो उन्हें जाना नहीं चाहिए था कहाँ मगरबी मुल्क को। बहुत सारे लोग मगरबी मुल्क चले जाते हैं और अब ताजुब करेंगे, 2018 की बात है जब हम इंजीनियरिंग फाइनल ईयर में थे, हमारे साथ एक साथी थे, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा उनका। जाहिर सी बात वो काफी सुस्त थे, इंजीनियरिंग उनकी कंप्लीट नहीं हो पाई। उसके बाद 2019 से लेकर 20 तक मुकम्मल 2 साल यानी लॉकडाउन का पीरियड से पहले 2 साल हर रोज वो हमारे दर्स में शामिल होते थे, हर रोज अल्हम्दुलिल्लाह हर रोज। मेरे हम उम्र थे, नोट्स वो बनाया करते थे, बल्कि वो खुद 5 से 10 मिनट का दर्स दिया करते थे। 2021 की बात है जब उन्होंने जब हमने जब अमेजोन ज्वाइन किया तो उनकी भी ये ख्वाहिश थी कि वो भी अमेजोन ज्वाइन हो, लेकिन जाहिर सी बात है इंजीनियरिंग की डिग्री उनके पास थी नहीं। फिर भी हमने कोशिश की कि किसी तरीके से वो कंपनी में शामिल हो जाए, लेकिन वो नहीं हो पाया। फिर उन्होंने मशवरा लिया कि हम यूएस जाएंगे ताकि वहां पर कुछ काम बन सके, कुछ पैसे हम कमा सके। तो हमने उन्हें बताया कि तालीम के लिए यूएस जाना या ऑस्ट्रेलिया जाना या लंदन जाना ये शरीयत के अंदर मुनासिब बात नहीं है, क्योंकि आप ऐसे मुल्क में जा रहे हैं जहां पर इस्लाम की जो शियार है वो गालिब नहीं। तो अब उन्होंने कहा कि मैं मजबूर हूं, मैंने कहा आपकी मजबूरी, अल्लाह बेहतर जाने और आप जाने, लेकिन आपने क्योंकि हमसे मशवरा लिया है, हमारा ये काम है कि आपको मुखलिस मशवरा दें। वो चले गए, उसके बाद जाने से पहले भी उन्होंने रब्ता किया। बहरहाल जब वो गए उसके चंद दिन बाद, 4 महीने बाद, उन्हीं के दोस्त हैं, जाहिर सी बात वो हमारे भी दोस्त हैं, तो हमने देखा कि वो क्रिसमस मना रहे थे। ये हकीकी वाकया में चंद दिन पहले की बात है। तो पहली चीज तो ये है साथियों कि आप गौर करें कि सोहबत वो वहां पर जाते ही नहीं, अगर गए तो वहां पर ऐसी जगह रुकते जहां पर दीन गालिब होता, लेकिन नहीं, वो वहां पर ऐसी जगह रुके जहां पर मुतासिब नसरानी थे। फिर दूसरी गलती, इल्म सीखा नहीं। अगर सीखते, खुदा की मारिफत हासिल करते, दीन को समझते तो ऐसी कोताहियां उनसे ना होती। और जाहिर सी बात है अल्लाह का फजल है, अल्लाह ने उन्हें हिदायत दी। आप सोचें अल्लाह रब्बुल इज्जत, अब देखें ये तो एक मिसाल है, चलिए तस्वीर का दूसरा रुख हम देखें। इमाम ने असाकिर रहमतुल्लाह अलैह तारिक दिमश्क के अंदर नकल करते हैं, एक आलिम दीन गुजरे इब्न अब्दुल रहीम, वो इब्न अब्दुल रहीम कहते हैं कि हम एक लश्कर में थे और हम रूमियों पर चढ़ाई कर रहे थे, यानी वी वर ट्राइंग टू इन्वेड रोमन्स। तो जब हम चढ़ाई कर रहे थे तो हमारी जमात में एक ऐसा नौजवान था, शाब कहते हैं नौजवान को, एक ऐसा नौजवान था जो कुरान के अंदर माहिर था, यानी सुभान अल्लाह 3 अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए कि वो खारी था, आलिम था और खास कर इल्म मीरास, जो एक दीन का काफी मुश्किल जो है साइंस है यानी द लॉस ऑफ इनहेरिटेंस, उसके अंदर भी वो माहिर था नौजवान। जाहिर सी बात है हम उसके पीछे नमाज पढ़ती थी। एक दफा ऐसा हुआ कि जब हम किला को फतह करने जा रहे थे वो किला के करीब पहुंच गया। जब वो किला के करीब पहुंच गया तो उस रोमन किले के ऊपर एक नसरानी लड़की थी जिससे वो इश्क में मुब्तला हो गया और उसने कहा कि मैं तुम्हें हासिल करना चाहता हूँ, बताओ कि तुम्हारी क्या कीमत है। तो उस नसरानी लड़की ने कहा कि बिल्कुल आप उससे निकाह कर सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि आप इस्लाम को तर्क कर दें। फौरी उसने इस्लाम को तर्क कर दिया और वो मुर्तद हो गया। बल्कि इब्न अब्दुल रहीम कहते हैं जब हम दोबारा उस नौजवान से हमारी मुलाकात हुई इसी किले के पास, वाकया तवील है मैं इख्तसार से आपको सुना रहा हूँ, तो मैंने पूछा कि कुरान का क्या हुआ, कहा मैं पूरा कुरान भूल गया, सिर्फ एक आयत मुझे याद है, रुबमा यवदुल्लदीन लौकानु, जैसा सूरह हिज्र की आयत है कि काफिर जो है रुबमा यवदुल्लदीन कफरु लौकानु मुस्लिमीन, कि हम काश अगर हम क्या होते मुस्लिम होते, यानी वो कयामत के दिन ये आरजू करेंगे कि काश हम, बस ये एक आयत मुझे याद है इसके अलावा कुछ मुझे याद नहीं। शनि शहवत इंसान एक लम्हे की, इब्न हजम रहमतुल्लाह अलैह ने यही बात कही कि एक लम्हे की गफलत यानी मोमेंट ऑफ हेडलेसनेस आप कह लें, इंसान के साला साल की इबादत जो है जाया हो जाती। तो मैं आपको इस इन तमाम बातों से एक बात यहां पर समझाना चाहता हूं, उम्मीद कि आप लोग समझ चुके होंगे कि ये जो इस्तकामत है ये काफी अहम मसला है। ऐसा नहीं है कि आप ये समझें कि हाँ भाई
हमें तो दीन मालूम है नहीं साथियों, सुभान अल्लाह। ये आप पढ़े इन लोगों के बारे में, अबू लाला मआरी के बारे में पढ़े, कितने जहीन शायर है अबू लाला मआरी, इस बात में कोई शक नहीं, यानी अरबी के बहुत बड़े इमाम माने जाते हैं अबू लाला मआरी। आप पढ़े उनके बारे में, बनू अब्बासिया का दौर था, मुर्तद हो गए वो दीन से, जो है मुलहिद जिंदीक कहते हैं उन्हें। तो पहली चीज ये है कि हमेशा अल्लाह रब्बुल इज्जत से हम क्या करें, जैसा शेख इब्ने बाज रहमतुल्लाह अलैह को जब ये किस्से सुनाए गए तो शेख इब्ने बाज रहमतुल्लाह ने बड़ी लतीफ बात कही अपने तलबा से। आप उनका मजमुआ, जो फतावा का मजमुआ छपा है, वो पढ़ कर देखे। आपने कहा कि अक्सर लोग जो मुर्तद होते हैं वो दो वजूहात की बिना पर, एक वो अल्लाह रब्बुल इज्जत से सबात यानी इस्तकामत का सवाल नहीं करते, ये पहली चीज है। दूसरी चीज वो शुक्र नहीं करते कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें दीन यानी मनहजे सलफ से नवाजा है, इताअत, एहतिसाम, इल्तिजाम, इस्तकामत, जैसे शेख हबीब ने हादी अल मदखली ने कहा कि इताअत, ओबीडियंस, इल्तिजाम यानी परसीवरेंस यानी हमेशा उसको लाजिम पकड़ना, एहतिसाम, क्लिंग यानी मजबूती से थामना, इस्तकामत, स्टेडफास्टनेस, ये इंसान की कामयाबी के लिए बेहद जरूरी। और ये सिर्फ अकाइद में नहीं, मामलात में, माशरत में, इबादत में, अखलाक में। इबादत आप देखें, शेख उसैमीन रहमहुल्ला के एक शागिर्द हैं शेख हम्माद, वो कहते हैं कि शेख और मैं उनेजा, उनेजा शेख का इलाका था, उनेजा से रियाद हम पहुंचे। जो लोग सऊदी अरब में रह चुके हैं वो जानते हैं कि उनेजा से जो रियाद है वो 350 किलोमीटर है। कहते हैं कि वहां पर हम पहुंचे, फिर रियाद से हम मक्का गए, मक्का कितनी दूर है रियाद से, 800 से ज्यादा किलोमीटर, तो कितने हो गए यहाँ पर, करीब करीब लगभग 1200 किलोमीटर हमने उमराह किया। उमराह करने के बाद हम सो गए, तो हमने समझा कि जाहिर सी बात है अभी क्या होगा, शेख भी थककर सो चुके होंगे। लेकिन जब मैं रात में उठा, मैं देख रहा था कि शेख उठकर, शेख अहमद इब्ने सालिह उसैमीन, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत से जो है मनाजात कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत से गिड़गिड़ा कर दुआएं कर रहे हैं, क़ियामुल लैल का अहतमाम कर रहे हैं। तो मुझे काफी शर्म आई, शेख अम्माद कहते हैं कि मैं नौजवान हूं, मैं तहज्जुद नहीं पढ़ पा रहा हूँ, शेख बूढ़े हैं। उसके बाद यही बात शेख मकसूद ने शेख बदीउद्दीन शाह राशिदी असिंदी रहमहुल्लाह के मुताबिक बयान की। यानी बताना अलगरज, बताना मकसद ये है कि ये जो सबात है, ये जो स्टेडफास्टनेस है, ये सिर्फ अकायद के हद तक नहीं है, चाहे वो अकायद हो, मामलात हो, इबादत हो, माशरत हो, ये तमाम चीजों के अंदर इस्तकामत दरकार है। और यही चीज इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तकामू, शेख सालिह उसैमी, उसैमीन नहीं, शेख सालिह उसैमी बयान करते हैं कि ये सबसे अजीम आयत है। अल्लाह ताला ने क्या कहा कि साबित करेगा अल्लाह रब। देखिए चार चीजें हैं शेख सालिह उसैमी ने बयान की सूरह इब्राहिम के अंदर, अगर इसका मोटा मोटा तर्जुमा मैं आपके सामने रखूं, जो शेख सलाहुद्दीन यूसुफ हफिजहुल्लाह ने बयान किया, कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो सूरह इब्राहिम की आयत पेश की, युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीन आमनु बिल क़ौलि अस-साबिति फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा व युज़िलुल्लाहु ज़ालिमीन व यफ़अलुल्लाहु मा यशा, ईमान वालों को अल्लाह ताला की पक्की बात के साथ मजबूत रखता है। कौन? अल्लाह ताला, दुनिया की जिंदगी में भी और आखिरत में भी। हाँ, ना इंसाफ लोगों को अल्लाह बहका देता है और अल्लाह जो चाहे कर गुजरे। अब आप देखें इस आयत की तफसीर करते हुए शेख सालिह उसैमी हफिजहुल्लाह ने एक लतीफ बात कही साथी, और मैं चाहता हूं कि आप लोग इसको नोट करें कि ये आयत सबसे अजीम आयत है इस्तकामत के मुताल्लिक। पहला चीज कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसमें यह जिक्र किया कि इस्तकामत कौन दे रहा है, ठीक है, युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनु बिल क़ौलि अस-साबिति फिल हयातिद दुनिया फिल आखिरा और फिल आखिरा, पहली चीज कि इस्तकामत देने वाला कौन है, दूसरी चीज इस्तकामत लेने वाले कौन है, तीसरी चीज इस्तकामत के वसाइल क्या है, और चौथी चीज इस्तकामत किस चीज पर होगी, ठीक है। अब देखें पहली चीज इस्तकामत देने वाला कौन है, अल्लाह रब्बुल इज्जत, युसब्बितुल्लाह। पता ये चला साथियों, पहला नुक्ता, इंसान दीन पर साबित कदम, अल्लाह अकबर, अपने फहम से, अपने इल्म से, अपनी फकाहत से नहीं रहेगा, इंसान दीन पर साबित कदम महज अल्लाह की तौफीक से रहेगा। यही वजह है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो दुआ जिसको मुतअद्दिद मुहद्दिसीन ने नकल किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जु फला तकिल निला नफ्सी तरफता ऐन। इब्न कय्यिम अल्लाह की कब्र पे करोड़ों रहमतें फरमाए, उन्होंने एक बहस छेड़ी है अपनी किताब के अंदर, वो बहस ये है कि कामयाबी क्या है, और उस बहस पर बयान करते हुए उन्होंने लिखा कि कामयाबी ये है, फला तकिल निला नफ्सी तरफता ऐन, अल्लाह अकबर, कि कामयाबी ये है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मोमिन को कभी भी
एक पलक झपकने के मुतरादिक भी उसको अपने हाल पर ना छोड़े, क्या पता उसका नफ्स उसको गुमराह कर दे, ये कामयाबी है। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत हमा वक्त उसकी रहनुमाई करते रहे। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ की, अल्लाहुम्मा रहमत का अर्जु, मैं तेरी रहमत की जो है उम्मीद रखता हूँ, फला तकिल ला नफ्सी तरफत ऐन, एक लम्हे भर के लिए भी मुझे मेरे नफ्स के हाल पर ना छोड़ना। वासली शानी कुल्लाहु ला इलाहा इल्ला। तो पहली चीज साथियों पता ये चला कि इस्तेकामत देने वाला कौन है, अल्लाह रब्बुल इज्जत। ये इंसान के बस की बात नहीं कि इंसान कहे कि मेरे पास तो इल्म है, मैं तो इबादत करता हूं, मैं तो उलमा की सोबत में, तो नहीं, तौफीक, महज ये तौफीक है अल्लाह रब्बुल इज्जत की। अल्लाह जिसे चाहे दीन पर साबित करे, या मुकल्लिबल कुलूब साबित कल बिला दीनी। तो इस्तेकामत देने वाला कौन है, अल्लाह रब्बुल इज्जत। इस्तकामत लेंगे कौन, जिसके पास ईमान है। अल्लाह ताला ने युसब्बितुल्लाह अल्लज़ीना आमनु, जो ईमान लाएंगे, जिनके पास ईमान है, ठीक है। और इस्तकामत की जो वसाइल है, जो वसीला है, वो क्या है, वो है तौहीद। इंसान तौहीद पर साबित कदम रहे, और इस्तकामत पर रहेंगे कौन, यही लोग। यानी किस पर इस्तकामत चाहिए, तौहीद पर। तौहीद ही इसके जरिए से इस्तकामत मुमकिन है, और इस्लाम पर मुस्तकीम रहना चाहिए, यानी मुकम्मल दीन पर। ये बात को आप समझें। तो बातें बहुत सारी हैं। अब यहाँ देखिए, जैसा अल्लाह ताला ने कहा, इन अल्लज़ीना क़ालू रब्बुना अल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू, इब्न रजब अल हंबली रहमहुल्लाह एक लतीफ बात बयान करते हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो क्या कहते हैं कि रब्बुना अल्लाह, लेकिन कम लोग हैं जो रब्बुना अल्लाह कहने के बाद इस्तकामत इख्तियार करते हैं। यहां पर बात से बात आ गई। मैं एक मिसाल आपको देना चाहूंगा, और मैं चाहूंगा कि आप लोग जो है इसको तवज्जो से सुने। पहली चीज तो ये है साथियों, इसमें जो आपको समझनी है कि 10 बजे मुझे याद दिलाए, 10 बजे दर्श 9:55 को मुझे याद दिलाए। पहली चीज तो ये है, 1853 की बात है, उससे पहले की बात, 1853 की। हाँ, एक राजपूत घराने के शख्स थे जिनका नाम था मावल सिंह, जिनका नाम था मावल सिंह। मैं यहां पर टाइप कर देता हूं ताकि आप लोगों को नाम याद रहे। मावल सिंह, जाहिर सी बात है, मावल सिंह इनका नाम था। मावल सिंह कहते हैं कि सुभान अल्लाह, उनका ये कहना था मावल सिंह का कि वो उबैदुल्ला सिंधी रहमहुल्ला से काफी मुतासिर थे। उबैदुल्ला सिंधी रहमहुल्ला बर्रे सगीर की एक बहुत मारूफ फिल्मी शख्सियत गुजरी है, जिनकी किताब है तोहफतुल हिंद। उसके अंदर मावल सिंह रहमहुल्ला ने, तोहफतुल हिंद नहीं, मावल सिंह कहते हैं कि मैं हिंदू घराने में पला बड़ा। गौर से सुने इस बात, जब मैंने होश संभाला तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे हिदायत दी, तो मैं लाहौर गया। कहाँ से, इस घराने से, मैं लाहौर गया। लाहौर जाकर, क्योंकि जाहिर सी बात है, जब हिंदो पाक एक थे, लाहौर जाकर मैंने उबैदुल्लाह सिंधी रहमहुल्लाह से दीन के सवाल किए। अल्लाह के फजल करम से मैंने इस्लाम कबूल कर लिया, और उन्होंने मेरा नाम रखा मोहम्मद सईद। कहाँ से, बनारस से वो लाहौर गए। गौर से सुने इस बात को, उसके बाद मेरे वालिद को पता चला कि मैंने इस्लाम लाया। वो वहां से पकड़ कर मुझे लाए, कौन, उनके वालिद। और ला कर उन्होंने तमाम जो ऋषि संत योगी वगैरह होते हैं उनको कहा कि आओ, मेरे बेटे पर जादू चढ़ गया, इसने इस्लाम कबूल कर लिया। तो उनको हरिद्वार लाया गया। कहाँ, हरिद्वार। हरिद्वार लाने के बाद उनको गंगा के, जो गंगा स्नान, ये मुशरिकीन कहते हैं नौजबिल्ला, गंगा स्नान कराया गया, और फिर उनको गायें दी गई कि तुम अब इन गायों की चरवाही करो, यही तुम्हें सनातन धर्म पर साबित कदम रखेगी। उनके मुताबिक उनके एक चचेरे भाई थे हरी सिंह, उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें ये पूरे गायें दे दूंगा, बदले में तुम्हें मुझे यहां से जाने देना होगा। तो कहा ठीक है, पूरी गायें उनको दे दी और वो भाग गए। कहाँ, दोबारा वो जो है लाहौर भाग गए। फिर उनको पकड़ा गया, यानी अपने छोटे भाई गोपाल सिंह के साथ, उनके जरिए से वो भाग गए थे, हरि सिंह को गाय दे, पकड़ कर फिर लाया गया। फिर तीसरी दफा जब वो भागे तो वो वहां से देवबंद गए, मोहम्मद सईद बनारसी रहमतुल्लाह अलैह देवबंद गए। देवबंद जाने के बाद उन्होंने फिक्र सीखी, नहव माना सीखा, लेकिन वहां पर भी जाहिर सी बात है उनको ये शुबहात पहना शुरू हो गए कि दीन तो हमारे नजदीक काल अल्लाह व काल रसूल था, यहाँ पर तो जगह जगह हदीस के मुकाबले में कुछ और ही पढ़ाया जा रहा है। तो वहां से, देवबंद से वो फिर दिल्ली को गए, और वहां पर उन्होंने शेख अब्दुल्ला गाजी पूरी, शेख उलकुल फिलकुल, मियाँ नजीरुद्दीन मुहद्दिद दहलवी रहमतुल्लाह अलैह से इल्म हासिल किया। गौर से सुने इस बात को,
वहां पर हदीस सीखने के बाद कहाँ आए, वो बनारस आए, तराजी मौलामा अहले हदीस बनारसी, किताब पढ़े आपको पूरी तफसील मिलेगी। और वहां पर कई साल तक आप दीन की दावत देते रहे, बल्कि मैंने जब कैटलॉग बनाने की कोशिश की तो आपके 36 किताबें मुझे मिली जो आपने लिखी है इस्लाम लाने के बाद, 36 किताबें, जिसमें बाद उनकी किताबें हैं इमारा अल मसाजिद बिहदम आसार जामी शवाहिद। ये किताब क्या है असल में, जामी शवाहिद असल में बरेलियों ने किताब लिखी थी, हनफियों ने, हमारे खिलाफ के वहाबियों को मस्जिद में ना आने दिया जाए, तो उन्होंने इसका जवाब लिखा। फिर उनकी एक किताब है हिदाय अल मुरत्तब बिरद माफी कशफ अल हिजाब इकबालुल हई अला रद्द अब्दुल हई लखनवी का रद्द लिखा, अशाबा व राय बिरद अब्दुल हई अल बुरहान अल जली फिर रद्द अला दलील अल कवी कैफियत मुनादरा मुर्शिदाबाद, जो अब्दुल अजीज मुराद अब्दुल अजीज रहमाबादी का मुनाजरा हुआ था अब्दुल हक्कानी से, वो मुनाजरा। फिर सैफुल अबरार अला रासुल अशरार फी जवाब फैजुल अखियार सकीन साकिन लि कताल हबल अल मतीन सैफुल मुवाहिदीन अला उनुकु रद्द अल साकिन रद्द तरतीद अला लि अहलि तक़लीद मा खुर्र अल अल-ऐन मा रद्द वा वखा फी ज़ी अल ऐन, ये उनकी किताब फी ज़ी अल ऐन सियाना अल मुक्तसिदीन अन तलबीसात नुसरा अल मुज्तहिदीन, ये पूरी किताबें उन्होंने लिखी। बल्कि जब उनका इंतकाल हुआ 1904 में, उन्होंने एक वसीयत लिखी, वो वसीयत मैं आपको पढ़कर लिखाता हूं। उन्होंने ये वसीयत लिखी 8 साल पहले ही, उन्होंने लिखा, गौर से सुने उनकी वसीयत, देखें इस्तकामत अल्लाह ने कैसे दी थी इनको। उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस्तकामत दी, कहते हैं कि मेरे इंतकाल के बाद मुझे गुस्ल सुन्नत के मुताबिक दिया जाए और मुझे कफन भी सुन्नत के मुताबिक दिया जाए 3 कपड़ों में, मौलवी अब्दुल कबीर या मोहम्मद मेरी जनाजे की नमाज पढ़ाए और कोई भी बिदाती मेरे तजहीज और तकफीन या तदफीन में शामिल ना हो। मेरे इंतकाल के बाद मेरे शरीक सफर यानी बीवी को ये इख्तियार है, वो इद्दत पूरी करे और एक मुवाहिद से निकाह करे, या वो सब्र करे हमारी औलाद की तरबियत करे, इंशाअल्लाह हमारी मुलाकात जन्नत में होगी। और मैं तमाम मुवाहिदीन को, खासकर बनारस के मुवाहिदीन को ये नसीहत करता हूँ कि सुन्नत की इत्तबाह करें, और जहां कहीं मुमकिन हो आपको चाहिए कि आप सुन्नत की दावत दें और उसके मुताबिक जिंदगी गुजारें। मैं अपने बच्चों को ये नसीहत करता हूँ कि तुम्हारा बाप यानी मोहम्मद सैयद मुहद्दिस सैयद बनारसी मोहम्मदी था, सुन्नी था, अहले हदीस था, और तुम्हें भी चाहिए कि तुम उसी रास्ते पर साबित कदम रहो और तुम अमल बिल हदीस, हदीस पर अमल करने वालों की मदद करो और उन्हीं की तरीके से तुम अमल करो और नसीहत अपनाओ अपने आप को भी और लोगों को भी। और जो कुछ भी बुक मैंने जमा की है, जिसके अंदर जमा करने में मेरे काफी सारी मेहनत की है, इस किताबों को तुम जाया ना करो। और अगर कोई मेरा बेटा आलिम बने तो मैं ये चाहता हूं कि ये मेरा बेटा आलिम इन किताबों को मेरी तरफ से हदिया समझे। अल्लाह अकबर। और उसके बाद आप देखें इस मुखलिस आलिम की दुआ अल्लाह ने कबूल फरमाई और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनको एक बेटा दिया। काफी सारे बेटे थे, एक बेटा था शेख अबुल कासिम साहेब बनारसी। उनके इल्म का आलम ये था साथियों कि जब शेख अबुल कासिम साहेब बनारसी रहमतुल्लाहि अलैह मदीना गए जुमा के दिन, तो मस्जिद नबवी के इमाम ने कहा कि हमारे लिए ये जायज नहीं कि इतना बड़ा आलिम अबुल कैर सासिम साहेब बनारसी, इसी शख्स का बेटा, इसी मोमिन, इसी यानी बंदा है मोमिन का बेटा अब शेख अबुल कासिम साहेब बनारसी, उनकी मैं सीरत यहाँ पर उसकी एक लिंक डाल देता हूँ जो हमारे दोस्त अली हसन खान ने बनाई है, जरूर आप लोग इसको पढ़ें। अबुल कासिम साहेब बनारसी जब वो मस्जिद नबवी गए तो जुमा की नमाज उन्होंने पढ़ाई और उलमाए हरम ने कहा कि खुतबा भी आप पढ़ाएं, नमाज भी आप पढ़ाएं। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला ने ऐसे बेटे से उनको नवाजा था। तो ये साथियों ये बुनियादी बातें हैं, ठीक है। तो उम्मीद कि आप लोगों को, यहाँ पर मैं अपनी बात को रोकता हूँ, अभी आप लोग मुझे बताएंगे